السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لتأخذوا عني مناسككم فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا، كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم صلاة في مسجدي هذا خير من ألف صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. رواه الإمام البخاري وغيره. آج کے اس حج تربیتی پروگرام میں، اجتماع میں، جس کی ترتیب، جس کی تنظیم اور جس کا انعقاد جامع مسجد اہل حدیث مومن پورا کے قابل قدر ذمہ داران نے کیا ہے، تمام ذمہ داران اسی طرح سے اس اجتماع کے خصوصیت کے ساتھ صدر محترم امیر جمعیت فضیلت شیخ عبدالسلام صاحب شرفی حفظہ اللہ اس اجتماع کے پروگرام کے ناظم برادر گرامی ظہیر الدین صاحب سنابلی امام و خطیب مسجد اہل حدیث مومن پورا، نائب امام و خطیب برادر گرامی فضیلت شیخ اسلم سیاد سنابلی حفظہ اللہ، اسی طرح سے دیگر تمام تر علماء فضلاء، تمام تر منتظمین، اس اجتماع میں شرکت کرنے والے مربیان، مقررین، خطبہ، آپ تمام حاضرین علماء کرام، اسی طرح سے عازمین حج بیت اللہ، قابل احترام بھائیوں اور بہنوں، حج بیت اللہ کے تربیت کے سلسلے میں اس پروگرام کے ضمن میں اسی طرح سے جتنے بھی پروگرام سال بہ سال حج تربیت کے ہوتے ہیں، ایک عنوان زیارت مدینہ منورہ کا بھی اس میں شامل ہوتا ہے. اس کے پیچھے کئی ایک اسباب ہوتے ہیں اور وہ اسباب بجا ہیں، صحیح ہیں، درست ہیں، اور زیارت مدینہ کے آداب کے سلسلے میں بلا شبہ گفتگو ہونی چاہیے. اس سے قطع نظر کہ حج بیت اللہ سے مدینہ کا ہی کوئی تعلق نہیں ہے، سفر مدینہ کا، زیارت مدینہ کا، یا ایسے ہی مسجد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. چاہے جائے کہ وہاں کی قبروں کی زیارت سے کوئی تعلق ہو، قبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے، یا ایسے ہی صاحبین ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی قبروں کی زیارت، یا بقیع کی زیارت، یا ایسے ہی شہدائے احد کی زیارت، یا ایسے ہی مسجدوں میں مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ مسجد قباء، ان مسجدوں کی زیارت کا اور قبروں کی زیارت کا سرے سے کوئی تعلق حج سے نہیں ہے. اور بہت ساری مسجدیں جو مدینے میں ایسی ہیں جن کو جوڑا جاتا ہے کہ ان کا تعلق عہد رسالت سے ہے، یا عہد صحابہ سے ہے، یا مثال کے طور پر خیر القرون سے ہے، ان مسجدوں کی بھی زیارت کا کوئی تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس رکن کی ادائیگی سے نہیں ہے. لیکن اس لیے مدینہ کی زیارت کے آداب پر گفتگو ضروری ہے، کیونکہ زیارت مدینہ آج کل آفاقیوں کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے. حج بیت اللہ تو دین اسلام کا رکن ہے، ستون ہے، اس کے لیے استطاعت ہو جائے تو آدمی کو حج بیت اللہ کے لیے جانا ہی چاہیے. اب اس کے لیے جب وہ اخراجات جمع کرتا ہے، مستطیع ہو جاتا ہے، صاحب استطاعت ہو جاتا ہے اور مکہ مکرمہ تک وہ پہنچ جاتا ہے، تو 500 کلومیٹر کا فاصلہ مدینۃ الرسول کا باقی بچتا ہے. اب وہاں سے اس کے لیے وہاں تک پہنچنا یوں بھی آسان ہے، اگر وہ کسی حکومت کے سیٹ اپ کے ساتھ،
या किसी टूर वगैरह की नज़म के साथ नबी जा रहा हो, तब भी उसके लिए वहां पहुंचने के बाद मदीना पहुंचना आसान हो जाता है। आजकल अल्हम्दुलिल्लाह निज़ाम ये बना हुआ है, प्राइवेट सिस्टम में भी और सरकारी जो भी हज का निज़ाम बना हुआ है, बैसात का, हज मिशंस का, उसमें शुरू से ही पूरे सफर में मदीने भी, मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत भी शामिल होती है और वहाँ भी हफ्ता या उससे कमोबेश रखा जाता है और वहाँ भी हुज्जाज किराम क़याम करते हैं और मदीनतुर रसूल की ज़ियारत करते हैं, मस्जिद नबवी की ज़ियारत करते हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में नमाज़ें अदा करके उसके फ़ज़ाइल हासिल करते हैं। तो ये तो बाकायदा निज़ाम का हिस्सा बन चुका है। तो बुनियादी बात यह है कि मुस्तकिल तौर पर मस्जिद नबवी की ज़ियारत करने के लिए, मदीनतुर रसूल की ज़ियारत करने के लिए सफ़र करना बड़ा मुश्किल है। इंसान उसके अखराजात से गिराबार हो जाएगा और बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मुस्तकिल ज़ियारत का तो आम तौर पर तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता है कि कोई अलग से मदीने की ज़ियारत करने के लिए जाए। एक बात तो ये, दूसरी बात यह है कि अब जब मदीनतुर रसूल, अब जब आदमी हज करने वाला आज़िम हज जाता है हज करने के लिए, तो उसके पैकेज में या उसके सफ़र की जो तरतीब है उसमें हज बैतुल्लाह के, हज बैतुल्लाह से पहले या हज से फारिग होने के बाद मदीनतुर रसूल की ज़ियारत का नज़्म मौजूद हुआ करता है। जो लोग बहुत पहले सफ़र करते हैं वो लोग पहले मदीना जाते हैं और हफ्ता अशरा वहाँ रहने के बाद, ज़ियारत करने के बाद फिर मेरे भाइयों ज़िलहिज्जा के इब्तदाई दिनों में 3-4 तारीखों में या उससे उसके आसपास मक्का तशरीफ लाते हैं और उसके बाद हज बैतुल्लाह की अदायगी करके और फिर मक्के ही से वो अपने मुल्कों को वापस हो जाते हैं। और जो लोग हज बैतुल्लाह से पहले पहुँचते हैं यानी ताखीर से सफ़र करते हैं, वो पहले हज बैतुल्लाह की अदायगी करते हैं और उसके बाद हज से फारिग होने के बाद वो मक्का से पूरे तौर पर वापस चले जाते हैं मदीना, और मदीने की ज़ियारत करने के बाद वो वहाँ से जद्दा आकर के या बराह रास्त मदीने से ही अपने मुल्कों का सफ़र करते हैं। यानी किसी भी सूरत में मदीने का सफ़र हज के पैकेज में आम तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह आज शामिल। अब जब वहाँ जाते हैं तो ज़रूरी है कि उसके आदाब को समझें, उसके अहकाम को समझें, उसके मसाइल को समझें और ये भी समझें कि गरचे हमारे पैकेज में हज के जो 1 महीने 1.5 महीने का पैकेज है उसमें मदीने की ज़ियारत शामिल है हज से पहले या हज के बाद, लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि हज बैतुल्लाह से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। एक शख्स मक्का पहुंच जाए, मक्का पहुंचने के बाद हज बैतुल्लाह की अदायगी करे, जो 5 रोज़ का 6 रोज़ का काम है वो करने के बाद मक्के ही से वो अपने मुल्क को वापस चला आए, उसका हज पूरे तौर पर मुकम्मल है, उसके हज में कोई कमी नहीं। तो पहली बात तो हमें ये जानना है कि हज बैतुल्लाह से मस्जिद नबवी की ज़ियारत का, मदीना के सफर का सिरे से कोई ताल्लुक नहीं है। हज के सारे अहकाम, सारे मसाइल, सारे मनासिक मेरे भाइयों इंसान के लिए मक्का यानी मस्जिद हराम में और ऐसे ही मशाइर मुकद्दसा मीना मुज़दलिफा अरफात में अदा होते हैं, बस इसके सिवा उसे कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता एक बात और भी है जिसकी वजह से मदीने की ज़ियारत के आदाब और ये भी बताना, तंबीह करना, ताकीद करना ज़रूरी है मेरे भाइयों, हुज्जाजे किराम के लिए, आज़िमीन हज के लिए, हाजियों के लिए, हज्जनों के लिए ये ताकीद ज़रूरी है कि बहुत सारे आज भी हमारे बहुत सारे भाई ये समझते हैं कि हज बैतुल्लाह में मस्जिद नबवी तक पहुँचना, मदीनतुर रसूल तक पहुँचना ज़रूरी है। यही नहीं बल्कि बहुत सारे लोग यहाँ तक अकीदा रखते हैं, अमली तौर पर भी इसका मुतालबा करते हैं, अगर कोई मुख्तसर पैकेज हो हफ्ते अशरे का, 10 दिन का, जिसमें मक्का पहुँच करके हज बैतुल्लाह की मनासिक अदा करके वापस चला आए, वक्त भी कम लगे, खर्च भी कम लगे, क्योंकि रिहाइश के अखराजात हैं, ट्रांसपोर्टेशन के अखराजात हैं, जैसे खाने पीने के अखराजात हैं, इन सारे अखराजात से इंसान बच करके मुख्तसर पैसों में हज करके मक्का से वापस आ सकता है, लेकिन उनका ये अकीदा है कि मदीना अगर हम नहीं गए तो हमारा हज ही मुकम्मल नहीं होगा। बल्कि अब तो और भी ज़्यादा गुमराही बढ़ती चली जा रही है,
मेरे भाइयों, अब तो फिलिस्तीन को भी बहुत सारे लोग शामिल करते हैं। उनका यह अकीदा है कि दो हरम को हम जाते हैं, हरम मक्का जाते हैं, हरम मदीना जाते हैं, हमें तीसरे हरम को भी यानी बैतुल मक्दिस मस्जिद अक्सा भी जाना जरूरी है। ऐसा नजरिया रखने वाले भी लोग हैं। ऐसे ही जो शिया या राफिजियत का नजरिया रखने वाले लोग हैं, उनके यहाँ बगदाद जाना, इराक जाना, ईरान जाना, नजफ जाना, मशहद जाना भी उनके हज के पैकेज का हिस्सा बन गया। और सिलसिले में मैं आपको एक बात और बताऊं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में बहुत सारी झूठी हदीसें, मन गलत हदीसें, बनावटी हदीसें शामिल करने की दुश्मनान इस्लाम ने कोशिशें की थी। उनमें से एक उन्वान ये भी है मेरे भाइयों, ये भी एक उन्वान है कि हज के साथ मदीने की जियारत, हज के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत, हज के साथ कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत को भी बाकायदा झूठी हदीसों में शामिल करके, फैला करके, खड़ करके मुसलमानों में आम करने की कोशिश की गई है। इसलिए भी ये बताना जरूरी है कि हज बैतुल्लाह से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। और जो रिवायतें बयान की जाती है, उस सारी की सारी रिवायतें या तो ज़ईफ के कबील से हैं या फिर मौज़ू और मनगढ़ंत झूठी होने के कबील से हैं। मिसाल के तौर पर बतौर मिसाल दो चार हदीसों का आप मतलब सुने, अंदाजा लगाएं कि किस तरह से झूठी हदीसें इस हवाले से आम की गई। बयान करते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, मन हज्जा फलम वलम यजुरनी फकत जफानी। कहते हैं कि जिसने हज बैतुल्लाह किया और मेरी जियारत नहीं की, उसने मेरे साथ बेवफाई की। और आम तौर पर इस तरह की झूठी रिवायतें इन लोगों की बुनियादें हैं जो लोग मदीना की जियारत को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत को या आपके कब्र की जियारत को हज बैतुल्लाह का हिस्सा समझते हैं। यानी एक तो उनकी अकीदत है जो लाइलमी की बुनियाद पर है, जहालत की बुनियाद पर है, अंधी अकीदत है, दलाइल से मतलब आरी है ये अकीदत। दूसरा मसला ये कि ये ज़ईफ और मौज़ू झूठी रिवायतें भी उनकी बुनियादें हैं। आप देखिए, जिसने हज बैतुल्लाह किया और मेरी ज़ियारत नहीं की, उसने मेरे साथ बेवफाई की। अब इस तरह की बातें जाहिल के सामने अगर बयान की जाए तो वो हतमी तौर पर इस बात का आज़म करेगा कि मुझे मदीना पहुंचना जरूरी है, वरना मेरे हज का कोई फायदा नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेवफाई करके इस हज का सवाब इंसान को मिल सकता है। ऐसे ये बयान किया जाता है, मन हज्जा वलम यजुर कब्री या मन हज्जा वजारा कब्री, जिसने हज बैतुल्लाह किया और मेरी कब्र की जियारत किया, वजबत लहु शफाअती, मेरी सिफारिश उसके लिए वाजिब हो जाएगी। सिफारिश के लिए तो आप देख ही रहे हैं किस किस तरह की चीजें चल रही हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सिफारिश के दावे, और आप जानते हैं कि सुन्नत तौहीद के बगैर और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश और सिफारिशियों की सिफारिश हरगिज किसी को नहीं मिल सकती है। अहले सुन्नत अल जमात का किताब सुन्नत के दलाइल के मुताबिक मुत्तफ़िका अकीदा है मेरे भाई। ऐसी और भी बातें हैं, और भी रिवायतें, मिसाल के तौर पर मंजारा कब्री, मंजारनी वजारा अभी इब्राहिम अल खलील फी आमिन वाहिदिन कुंतु लहू शफीअन व शहीदन यौमल क़ियामा। इस तरह की रिवायतें, अल्फाज का इख्तिलाफ, जिसने एक ही साल में मेरी कब्र की जियारत की और मेरे बाप इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की जियारत की, मैं उसके लिए क़यामत के दिन सिफारशी बनूंगा या गवाही देने वाला बनूंगा। इस तरह की बहुत सारी ऐसी रिवायतें जो झूठी है, मौज़ू है, बेअसल है, उसे बयान किया जाता है। मेरे भाइयों, इन रिवायतों की कोई हैसियत नहीं है मदीनतुर रसूल या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद की जियारत का, हरगिज हज बैतुल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं है। एक बात यह, अब आइए जरा बराहे रात दाखिल होते हैं ज़ियारत मदीना के आदाब के हवाले से। एक पहली बात हमें जो कहनी है, करनी है, वो इख्तिसार के साथ ये है कि मदीने की बड़ी फजीलत है। अच्छा, मदीने के माने शहर के होते हैं, लेकिन अब ये लफ्ज मदीना जो है ना, सिर्फ शहर के माने में नहीं है बल्कि शहर नबी के माने में है। शहर नबी है, मदीनत रसूल के माने में है। कुरान करीम की आयतों में कई जगह अल मदीना के अल्फाज आए हुए हैं, लई रजअना इलल मदीनति लयुखरिजन्नल अअज्ज मिनहा अदल। मेरे भाइयों, अल मदीना का लफ्ज कई जगह कुरान करीम में आया हुआ है। अब ये अल मदीना का मतलब वही शहर जो शहर नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये अल मदीना के माने शहर की जरूर है, लेकिन ये शहर
नबी पर बोला जाता है। जैसे अलबैत के माने घर के होते हैं, लेकिन अलबैत जहां कुरान में सुन्नत में आया हुआ है उससे मुराद बैतुल्ला है, बैतुल्ला हराम है, मस्जिद हराम है। इसलिए ये घर, इस घर से मुराद घर है अल्लाह तबारक व तआला का, जो खाने काबा जिसको हम कहते हैं, मस्जिद हराम जिसको हम कहते हैं। इसकी बड़ी फजीलत मेरे भाई, आप जानते हैं दुनिया में सिर्फ और सिर्फ दो ही हरम है, दो ही हरम है, तीसरा कोई हरम नहीं है। और हरम का मतलब क्या होता है? हरम का मतलब यह है कि उसे खुसूसी तौर पर हुर्मत हासिल है, तकद्दुस हासिल है, उसका एहतराम खुसूसी तौर पर करना जरूरी है। और एहतराम में ये काम होना चाहिए, ये काम होना चाहिए, और इन इन कामों से बचना चाहिए ताकि इनकी हुर्मत पामाल ना हो, इनका तकद्दुस, इनका अदब जाया ना हो जाए। ये मतलब होता है हरम का। तो हरम दो ही है, ला सालिसा लहुमा, तीसरा कोई हरम नहीं है, हरम मक्का है और हरम मदीना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अला इन्नी हर्रमतुल मदीना कमा हर्रम इब्राहीम मक्का, मैंने ऐसे ही जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का को हरम बनाया था, मुहतरम बनाया था, ऐसे ही मैंने मदीने को हरम बनाया है। ला युक्तलु सैदुहु वला युक्तु इज़ा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी को कत्ल नहीं वहां किया जाएगा, किसी जानवर को भी, किसी कीड़े मकोड़े को भी कत्ल नहीं किया जाएगा, ना वहां के पत्ते और वहां के घास फूस को, वे जो खुद रौ जो होते हैं उसे काटा भी नहीं जाएगा। और उसकी निशानदेही की गई मा बैना लाबतैल मदीना, मदीने की दोनों पहाड़ियों के बीच में, मशरिक और मगरिब के अंदर दो पहाड़ियां हैं और उस इलाके में काले काले सियाह पत्थर है जिसको हर्रा कहा जाता है, बैनल हर्रतैन, मशरिक का हर्रा और मगरिब का हर्रा, मशरिक और मगरिब के हर्रे के बीच की जो जगह है, अल्लाह के नबी फरमाते मैंने इसको हराम कर दिया है। और आप जो लोग जाएंगे वो देखते भी हैं, जाते हैं देखते हैं, और जो लोग जाएंगे देखेंगे कि सऊदी हुकूमत अल्हम्दुलिल्लाह उसके हुदूद को बहुत अच्छी तरह से एक टीम बना करके, एक डिपार्टमेंट बना करके उसकी स्टडी करवाई है, और स्टडी करवाने के बाद हुदूद हरम जैसे मक्का का तय किया गया है, मीना के हुदूद पर बाउंड्री लगी हुई है और लिखा गया है बड़े बड़े लौहात के जरिए से अरफा का, मुज़दलिफा का। ऐसे ही मेरे भाइयों मक्के के हुदूद, हुदूद हरम मक्का, ऐसे ही हुदूद हरम मदीना, सबको निशानदेही कर दी गई है ताकि किसी तरह का कोई इश्काल ना। तो एक फजीलत तो यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से मदीने को हरम बनाया है। दो ही हरम है, तीसरा कोई हरम नहीं है। अब हम लोग सुनते हैं कि लोग सालिसुल हरमैन कहते हैं, किसको? बैतुल मक़दिस को। ये दुरुस्त नहीं है, बेदलील है। बिला शुबा उसकी फजीलत, उसका मकाम, उसकी मनकबत अपनी जगह मुसल्लम है, लेकिन हरम का इतलाक किताब सुन्नत के मुताबिक सिर्फ दो पर किया जाएगा, किसी तीसरे पर नहीं किया जाएगा। एक बात और मैं अर्ज करूं, ताइफ के इलाके में एक जगह है जिसको वज कहा जाता है, बाज रिवायतों में उसको भी हरम कहा गया है, लेकिन वो रिवायतें ज़ईफ हैं, वो रिवायतें ज़ईफ हैं। ताइफ के इलाके में जिसको वज के नाम से जाना जाता है उसके बारे में आया हुआ है कि उसको भी हराम करार दिया गया है, लेकिन चूंकि वो रिवायतें ज़ईफ हैं इसलिए उसका कोई भी एतबार नहीं है। दुनिया में सिर्फ दो हराम है, तीसरा कोई हराम नहीं। ऐसे ही मदीने की फजीलत के लिए हमारे लिए काफी है जानना कि अल्लाह तबारक को तआला ने सही मकाम अता फरमाया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुहाजर है, जहां आप हिजरत करके तशरीफ लाए थे, जिसको आपने मस्कन बनाया, जहां पहली इस्लाम की बुनियाद कायम हुई और वहां पर वही नाजिल होती रही और वहां से इस्लाम की किरणें रोशन हुई दुनिया के चप्पे चप्पे में अल्हम्दुलिल्लाह। और सन 8 हिजरी के बाद अल्लाह ने मक्के को भी फतेह फरमा दिया और फिर वहां से भी तौहीद का की शमा पूरे तौर पर दुनिया के अंदर आम हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फजीलत और बयान फरमाई है, आला अनकाबिल मदीनति मलाइका ला यदखुलुहा दज्जाल वला ताऊन। ये भी मदीने की फजीलत है, नबी के शहर की फजीलत यह है कि दज्जाल जहां भी चला जाए, लेकिन मक्के मदीने भी नहीं जा सकता, मदीना भी शामिल है मक्के के अलावा। अल्लाह के नबी ने फरमाया मदीने में भी दज्जाल दाखिल नहीं होगा, ताऊन कभी भी दाखिल नहीं होगा।
अल्लाह तबारक व तआला ने मदीने के रास्तों पर उसकी गली कूचों पर फरिश्तों को मुकर्रर कर दिया है जो दज्जाल को जाने से रोकेंगे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहर की फजीलत। बहरहाल मेरे भाइयों, और बहुत सारी बातें हैं, उस पर बात कभी नहीं करना, ये सरसरी तौर पर बात है। अब मदीना जाने वाला हज करने वाला आदमी, खास वो हाज हो या अज्जन हो, वो मदीना जा रहा है ज़ियारत करने के लिए जा रहा है, तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है, यहाँ से भी ज़रूरी है, यहाँ से भी हिंदुस्तान पाकिस्तान या दुनिया से जहाँ से भी जाता है यहाँ से भी ज़रूरी है, और वहाँ पहुँचने के बाद जब वो बाकायदा मक्का से रुख करे मदीना का, तो ये ज़रूरी है कि उसकी नीयत, उसका इंटेंशन क्या हो कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद की ज़ियारत करने के लिए जा रहा है, कब्र नबी की ज़ियारत करने नहीं जा रहा, अबू बकर उमर की कब्र की ज़ियारत करने के लिए नहीं जा रहा है, बकी के मदफूनीन की ज़ियारत करने के लिए नहीं जा रहा है, ऐसे ही उहुद के शहदा जो 2.5 किलोमीटर पर उधर मेरे भाइयों उनका मकबरा बना हुआ है उनकी ज़ियारत करने के लिए नहीं जा रहा है, या किसी और मस्जिद की ज़ियारत करने कुबा की ज़ियारत के लिए नहीं जा रहा है, और मदीने के दीगर बहुत सारी मस्जिदें हैं किसी की ज़ियारत करने के लिए नहीं जा रहा है। ज़ियारत करने की नीयत सिर्फ क्या होना चाहिए कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद मस्जिद नबवी की ज़ियारत करने के लिए जा रहा है। ये मामला हल्का नहीं है, ये अकीदे का मसला है मेरे भाइयों, अकीदे का मसला है, क्योंकि हम जो सफर कर रहे हैं बाकायदा, ये ईमान अकीदे का मसला है कि सफर करके जा रहे हैं ज़ियारत करने के लिए जा रहे हैं, तो वहीं जाएंगे जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में रहनुमाई की गई होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपने फरमाया है, ला तुशद्दु रिहालु इल्ला इला थलाथति मसाजिद, अल मस्जिदुल हराम वल मस्जिदुल अक्सा व मस्जिदी हाजा। अल्लाह के नबी ने फरमाया, सफर बाकायदा प्लान करके, सवारी वारी का टिकट उपट का इंतजाम करके, बाकायदा कहीं से आदमी जा रहा हो गुजर जाए तो अलग बात है, लेकिन बाकायदा सफर की तैयारी करना, कजावे कसना, इंतजाम करके जाना, इस काम के लिए सिर्फ और सिर्फ क्या है, 3 मस्जिदें, अल मस्जिदुल हराम, मस्जिद अक्सा बैतुल मक़दिस, और मेरी ये मस्जिद यानी मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फजीलत के हवाले से जो आखिरी बात है वो ये है मेरे भाइयों कि मस्जिद नबवी में एक नमाज का सवाब 1000 के बराबर, कितने बराबर है, 1000, 50,000 नहीं, 1000, 50,000 वाली रिवायत ज़ईफ ना काबिले अमल, 50,000 नहीं 1000 की रिवायत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साफ हदीस, आपने फरमाया दुनिया की सारी मस्जिदों के मुकाबले में मेरी मस्जिद में एक नमाज की फजीलत 1000 के बराबर है, सिवाय मस्जिद हराम के, मस्जिद हराम के में एक नमाज की फजीलत मेरी मस्जिद के मुकाबले में 100 नमाज के बराबर है, दुनिया के मस्जिदों के मुकाबले में 1,00,000 के बराबर है, नबी की मस्जिद के मुकाबले में 100 गुना ज्यादा है, 1000 गुना तो पहले ही से ही है ना मेरे भाइयों, जब उसको 100 से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 1,00,000 बनेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद बैतुल मक़दिस फलस्तीन की मस्जिद अक्सा के बारे में इरशाद फरमाया है कि उसमें एक नमाज का सवाब कितना है, उसमें एक नमाज का सवाब 250 है, ये बहुत ज्यादा मशहूर है मेरे भाइयों कि वहां नमाज का सवाब 500 के बराबर है, वो रिवायत सही नहीं है, वो रिवायत ज़ईफ है, ऐसी बैतुल मक़दिस के बारे में एक रिवायत जिसमें 1000 का सवाब बयान किया गया है वो रिवायत भी सही नहीं है, सहाबे किराम आपस में बहस कर रहे थे यानी गुफ्तगू कर रहे थे कि मस्जिद अक्सा में नमाज का सवाब और मस्जिद नबी में नमाज का सवाब कितना है, डिस्कस चल रही थी, 1000 की बात चल रही थी मस्जिद नबी के बारे में और बैतुल मक़दिस के बारे में गुफ्तगू चल रही थी क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी मस्जिद में नमाज का सवाब 1000 के बराबर है और बैतुल मक़दिस में 4 नमाजों का सवाब मेरी मस्जिद में 1 नमाज के बराबर है, हो गया ना 250 की नहीं हो गया, यही रिवायत सही है, 500 वाली रिवायत ज़ईफ है, 1000 वाली रिवायत ज़ईफ है, मस्जिद नबवी के बारे में 50,000 वाली रिवायत ज़ईफ है, ये सारी रिवायतें ज़ईफ है, नाकाबिले इमान है। अच्छा, अब चूंकि मस्जिदों से मस्जिद नबवी से ज्यादा अकीदत है तो बहरहाल 50,000 पर इक्तिफा कर लिया हमारे भाइयों ने तो बड़ी बात है, वरना बहुत सारे लोग तो खाने काबा से भी अफजल समझते हैं, काबा झुका हुआ है मदीने के सामने, आप तो सुनते होंगे, तो बहरहाल ये बहुत बड़ी बात है कि 50,000 पर लोगों ने इक्तिफा किया, लेकिन ये रिवायत ज़ईफ है, नाकाबिले एतबार है। मस्जिद नबवी की ज़ियारत करने के लिए जो आदमी जाए उसे चाहिए कि मदीना जब पहुंचे तो मदीना पहुंच करके कहीं और ना जाए, कोई कब्र नहीं, कोई मदार नहीं, कोई मकबरा नहीं, कोई मस्जिद नहीं,
सीधे कहां जाए, मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। और वहां पहुंचने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की, सहाबैन की कब्र की नियत हरगिज ना करें। मस्जिद नबवी में दाखिल हो, दाया कदम आगे बढ़ाए, अंदर दाखिल करें, और मस्जिदों में दाखिल होने की जो दुआ याद हो, जो भी दुआ याद हो, कई दुआएं हैं, जो भी दुआ याद हो, कोई अलग दुआ नहीं है, जो भी मस्जिद में दुआ याद हो दाखिल होने की, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्म अफ्तह लि बाबा रहमती का, या उज़ बिललाहिल अज़ीम व बिवजहिल करीम व सुल्तानिल क़दीम मिन शैतान, जो भी याद हो, आदमी वो दुआ पढ़ करके मस्जिद में दाखिल हो, दाया कदम आगे बढ़ाए, अंदर दाखिल होकर के दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़े। अगर किसी नमाज का टाइम हो रहा हो और नमाज खड़ी होने वाली हो तो फिर नमाज में शामिल हो जाए, फिर तहियतुल मस्जिद की जरूरत नहीं है, क्योंकि नमाज तो हम दाखिल हो रहे हैं और नमाज हो रही, नमाज पढ़ने ही जा रहे हैं। लेकिन अगर किसी नमाज का वक्त ना हो तो दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़े, कहीं भी पढ़े मस्जिद में, अगर उसके लिए मुमकिन हो, भीड़ भाड़ ना हो तो रोजे में पहुंच जाए। कौन सा रोजा? रोजा जिसको अल्लाह के नबी ने रोजा कहा है, वो रोजा नहीं जो मुसलमानों में से बहुत सारे लोगों की जबान जद हो गया है। कब्र नबी को रोजा कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु रोजे रसूल की जाली, यानी कमरे की जाली जिसमें अल्लाह के नबी दफन किए गए, ये बिल्कुल गलत है। अल्लाह के नबी ने कहीं भी अपने घर को रोजा नहीं कहा, आपने फरमाया मेरे घर और मेरे मिंबर के बीच की जगह रोजा है। मैं भी नबी हूँ, मेरी रोजा तो मिल रही है जन्नत, मेरे घर और मेरे मिंबर के बीच वाली जगह जन्नत के बाबों में से एक बाग है, तो वो रोजा है। ये बिल्कुल गलत है कि अल्लाह के नबी की कब्र को, या अल्लाह के नबी के उस हुजरे को जिसमें अम्मा आयशा थी, जिसमें आपको दफन किया गया है, उसको कोई रोजा कहे, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। तो रोजे में पहुंच जाए फजीलत है, अगर वहां मौका मिले तो वहां पढ़ ले, अगर ना मिले तो जहां भी चाहे पढ़ ले। अब उसके बाद मेरे भाइयों, मस्जिद नबवी की ज्यारत हो गई, यही मदीने में असल है, और वहां पहुंच चुके हैं, मदीने की मस्जिद नबवी की ज्यारत कर चुके हैं। अब उसके बाद हमारे लिए एक मस्जिद और उसके अलावा तीन कब्रें ज्यारत करने की इस्लाम के अंदर इजाजत है, बल्कि मुस्तहब है। मस्जिद कौन सी है? मस्जिद कुबा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी जियारत किया करते थे। हर शनिचर को आप सफर पैदल या मतलब सवारी से जाया करते थे, और आप मस्जिद आप कुबा में आप नमाज पढ़ा करते थे। अल्लाह के नबी ने फरमाया मन तवक्का फी बैतिही मन तवक्का फी बैतिही सुम्मा अता मस्जिद कुबा व सल्ला फीही सलातन कानत लहू काजर उमरा, जो शख्स अपने घर में वजू कर ले और उसके बाद मस्जिद कुबा आए और वहां आकर के कोई नमाज पढ़ ले, उसको एक उमरे के बराबर सवाब मिलेगा। तो ये दूसरी चीज है, मस्जिद नबी के अलावा मस्जिद कुबा। इसके अलावा कोई तीसरी मस्जिद नहीं है जिसकी आप जियारत करें, हरगिज कोई दूसरी तीसरी मस्जिद नहीं, दो के सिवा। बाकी आप मदीना पहुंच चुके हैं, तो वहां पहुंचने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र, आपके दो बड़े साथियों अबू बकर उमर की कब्र, इनकी जियारत मुस्तहब है, बकी की जियारत मुस्तहब है, और ऐसे ही शुहदाए उहुद की कब्रों की जियारत मुस्तहब है। कब्रों की जियारत की दुआ तो हम सब लोग जानते हैं, बकी जाएंगे तो वही कब्र की जियारत की दुआ पढ़ लेंगे, है ना, अस्सलाम वालेकुम दार कौमिन मुमिनीन व इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून नसअलुल्लाह लना व लकुम अल आफिया अंतुम सरतुना व नहनु बिल अथर। रिवायतों में रिवायतें कई एक है, जो दुआ याद हो सही आप पढ़ें। तो यही दुआ बकी की जियारत करने के लिए, और यही दुआ शुहदाए उहुद की जियारत करने के लिए, यही दुआ मसनून है। अल्लाह के नबी की कब्र की जियारत, सहाबैन की कब्र की जियारत आपको कराई जाएगी, उसका टाइम टेबल होता है, सऊदी हुकूमत का ऐलान होता है, उसके हिसाब से आपको आना होगा, और वहां पर बाकायदा सिक्योरिटी होती है, उलमा होते हैं जो गाइड करते हैं। बाबू सलाम मस्जिद नबी के गेट नंबर एक से दाखिला होगा, और दाखिल होते हुए आप जब जाएंगे तो आपके सामने उस हुजरे के सामना जब आपका होगा, तो पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप ज़ियारत करेंगे, दुआ पढ़ेंगे। आप देखेंगे जालियों को, तो जालियों में कई एक आपको सुराख दिखाई देंगे ऐसे, तो सुराख देख करके फौरन नहीं दुआ करना शुरू कर देना, बल्कि देखना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बाकायदा लिखा हुआ है, और थोड़ा सा दो कदम के बाद अबू बकर सिद्दीक का नाम लिखा हुआ है, फिर दो कदम के बाद उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लिखा हुआ है। तो जब पहले आप आगे बढ़ेंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना होगा, यानी आपका मुआजहा होगा, आप
वहां पर एकदम अदब के साथ खड़े होंगे, हाथ यूं लटके होंगे, हाथ यूं लटके होंगे, ना तो हाथ यूं बने होंगे नमाजी की तरह, ना हाथ यूं बने होंगे दुआ करने वाले की तरह, बिल्कुल नहीं, इसकी हरगिज गुंजाइश नहीं है, बिदात है और सरासर हराम है। बाद लोग क्या होता है हमारे भाई, यहां से सब सीख के पढ़ के अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं और बार बार पढ़ के सुन के जाते हैं, वहां जब लोगों को देखते हैं तो सोचते हैं इतने सारे लोग कर रहे हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि हम ही खसारे में पड़ जाए, हमारा ही कुछ छूट जाए, नहीं नहीं ऐसा कर लेना चाहिए सब लोग कर, बिल्कुल नहीं है, इल्म की रोशनी में रहना है। सब दुनिया गलत करेगी तो क्या हम भी गलत करेंगे, हम नहीं करेंगे इस तरह से। तो वहां पर बिल्कुल हाथ यूं लटका करके और अदब के साथ और खामोश मतलब पस्त आवाज के साथ अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, जो हम लोग दुरूद में पढ़ते हैं ये पढ़ ले, इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये सबसे ज्यादा आसान है, और नहीं तो अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु ये कह ले, और उसके बाद दो कदम आगे बढ़ाए, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुवाजहा होगा, अस्सलामु अलैका या अबा बकर व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, फिर दो कदम आगे बढ़ाइए, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सामना होगा, आप उसके सामने उनके मुवाजहे पर खड़े होकर के अस्सलामु अलैका या उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उमर बिन खत्ताब के जो बेटे थे, मशहूर सहाबी हैं, वो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहिबैन की कब्र की ज़ियारत करने के लिए आते थे तो आप इतना ही कहते थे अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, आगे बढ़ते अस्सलामु अलैका या अबा बकर, फिर और आगे बढ़ते अस्सलामु अलैका या अबा ता, सलामती और रहमत हो अल्लाह के नबी आपके ऊपर, सलामती और रहमत हो अबूबकर आपके ऊपर, और सलामती और रहमत हो अल्लाह की ऐ अब्बा जान आप पर, क्योंकि उनके वालिद थे। तो लंबी चौड़ी कोई बात करनी नहीं है, रुकना भी नहीं है, ये बस यूं ही गुजरते हुए आपको गुजर करके दुआ करते हुए चले जाना है। इजाजत है आप मजीद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मनकबत में अशहदु अन्नका बल्लगत रिसाला व अदैतल अमाना व नसहतल उम्मा व जहदत फिल्लाह हक जिहाद, तो अल्लाह के नबी की खूबियां हैं, आपकी जो सिफात आप कह सकते हैं, लेकिन चूंकि भीड़ भाड़ बहुत ज्यादा होती है इसलिए इन तफसीलात पे बिल्कुल जाने की जरूरत नहीं है। इस तरह से आप वहां से गुजर जाइए, रिपीट करने की भी कोई जरूरत नहीं है, और वो समझते हैं कि नहीं अब दो बार तीन बार चार बार करना चाहिए, हरगिज नहीं मेरे भाइयों, हरगिज नहीं, एक बार हमने ज्यारत कर ली अल्हम्दुलिल्लाह ये काफी है, हमें बार बार ज्यारत नहीं करनी है, ना वहां पर किसी का सलाम आपको पहुंचाना है, ये भी एक बिदात है, सलाम बाकायदा यहां से लोग कह रहते हैं सलाम मेरा पहुंचा देना, और वहां जाकर सलाम पहुंचाते हैं, ये पहुंचाने की जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला ने फरिश्तों का इंतजाम किया हुआ है, हमको पहुंचाने की क्या जरूरत है, और अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से उम्मत को बतला दिया है कि मेरी उम्मत के जो लोग जहां बैठे हुए हैं वहीं से दरूद व सलाम पेश कर दे, अल्लाह के फरिश्ते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा देंगे। अल्लाह ताला के बहुत सारे फरिश्ते हैं जो दुनिया के अंदर फैले हुए हैं जो मेरी उम्मत का सलाम और मेरी उम्मत की रहमत की दुआएं नबी मेरे लिए मुझ तक पहुंचा देते हैं। तो ये चीज है मेरे भाइयों, इसलिए इसमें बिल्कुल भी ये चीज नहीं जो आपसे कहे वो बिल्कुल नहीं सुन्नत के खिलाफ, आप मेरे जरिए क्यों पहुंचाएंगे, आप यहीं से अल्लाह के नबी पर रहमत और बरकत की दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते आपका सलाम पहुंचाए। मा मिन मुस्लिमीन يسلم علي الا رد الله علي روحه الدار عليه السلام, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो भी मुसलमान जहां से भी मेरे लिए रहमत की दुआएं करता है, सलामती भेजता है, दुरूद भेजता है, अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों के जरिए मुझ तक पहुंचा देता है, मेरी रूह लौटाई जाती है यहां तक कि मैं उसका जवाब देता हूं। अब कोई आएगा कोई कहेगा वह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका मतलब जिंदा है अपनी कब्र में, क्योंकि आप पूरी दुनिया से लाखों करोड़ों लोग हर सेकंड में दरूद भेज रहे हैं, तो आप हरदम आपको भेजा ही जा रहा है, तो आपकी रूह तो है ही है, बार बार लौटाना जब मुसलसल सेकंड के मुताबिक आपका दरूद पढ़ा जा रहा है, इसका मतलब आपकी रूह है ही है उसके अंदर, आपके जिस्म के अंदर। इस तरह की बात जब आप सुने ना तो आप कहिए कि कोई अकलानी आ गया, कोई ख्वानी आ गया, कोई राफिजी आ गया, कोई नफ्स परस्त आ गया जो इस तरह की बात करता है। मेरे भाई ये हदीस आज तो आई नहीं है, ये हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, सहाबे किराम के सामने आई, किसी ने ये समझा
किसी ने ये माना समझा कि सारी दुनिया से लोग सलाम पढ़ेंगे तो अल्लाह के नबी की रूह तो आपके जिस्म के अंदर रहेगी, बाहर कहाँ निकलेगी। ये अकल परस्ती है, नबी की सुन्नत के खिलाफ है, इस तरह की बातें करना दुरुस्त नहीं है। उतना ही कहो जितना ही अल्लाह की तरफ से और नबी की तरफ से हमको बतलाया गया। मेरे भाई उसके बाद हम कब्र नबी की ज़ियारत कर ली, हमने बकी की ज़ियारत कर ली और हमने जा करके शुहदाए उहुद की ज़ियारत कर ली। सब गेट बंद होता है, मस्जिद बकी का गेट तो खोला जाता है एक हल्के से राउंड के लिए, आधे घंटे के लिए आप घूम करके, है ना, आप ये तलाश न करें कि कौन सी कब्र किसकी है, कौन सी कब्र किसकी है, इस चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ना। क्योंकि कब्रों की ज़ियारत, मकबरा की ज़ियारत करना, और जन्नत नहीं है, वो जन्नत नहीं है, ये नाम भी लोगों ने बढ़ा दिया, जन्नतुल बकी नहीं है बल्कि बकीतुल अरकद है, मकबरतुल बकी है। बकी घेरा हुआ, बाउंड जिसको किया जाता है उसको बकी कहा जाता है। किसी भी चीज से, लकड़ी से, किसी चीज से बाउंड कर दिया जाए उसको बकी कहते हैं, यानी घेरा हुआ एरिया, वहां पर दफन किए जाते थे मुसलमान। तो बहरहाल इस तरह से ज्यारत हो गई दो मस्जिदों की और ऐसे ही तीन कब्रों की। इसके सिवा मदीने के अंदर कोई कब्र नहीं, कोई मस्जिद नहीं है जिसकी ज्यारत करना मसनून हो। अलबत्ता कुछ मस्जिदों के हवाले से, आखिरी बात है एक दो मिनट में, कुछ मस्जिदों के बारे में ये मशहूर हो गया है हुज्जाज के बीच में और बड़ी तादाद में लोग करते हैं। क्या करेंगे मेरे भाइयों, सारी तालीम, सारी रहनुमाई, सारी ताकीद के बावजूद भी शैतान लगा हुआ है, बड़ी तादाद गलत कर रही होती है और बेसरोपा ज्यारतें लोग कर रहे होते हैं। उनको देख करके आदमी, एक सादा आदमी सोचता है कि इतनी सारे मुसलमान कर रहे हैं, क्या ये मस्जिद ही तो है, इसकी ज्यारत हम भी कर ले तो क्या मुश्किल की बात है। मेरे भाइयों ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। देखिए कुछ मस्जिदें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक अल्लाह के नबी के जमाने से है ना, जैसे मिसाल मस्जिद बनू सालिम है, बनू सालिम के कबीले में अल्लाह के नबी की तुम्हारी मस्जिद थी, है ना। ऐसे मिसाल के तौर पर मस्जिदुल मुसल्ला यानी ईदगाह जो थी मदीने की, वहां की एक मस्जिद है। तो ये मस्जिदें और भी कुछ मस्जिदें हैं जो अल्लाह के नबी के जमाने से उसका ताल्लुक है, लेकिन उनकी भी कोई ना तो अलग से फजीलत है ना उसकी ज्यारत करने की कोई शरई हैसियत है। ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात मस्जिदों के बारे में है कि कुछ मस्जिदें ऐसी हैं जो बिदअत हैं, इस एतबार से कि उनको अल्लाह के नबी के जमाने से जोड़ा जा रहा है, सहाबे किराम बकर उमर के जमाने से जोड़ा जा रहा है, खुलफा राशिदीन के जमाने से। ये तीसरी किस्म की मस्जिदें हैं जिनको हम बिदअती कहेंगे, इस माने में कि इसका अल्लाह के नबी के जमाने से, खुलफा राशिदीन के जमाने से कोई ताल्लुक ही नहीं है। तारीख लिखने वाले बताते हैं तो कोई 400 साल, 500 साल, 600 साल, 800 साल के बाद की मस्जिदें हैं, और वो भी मस्जिदें अजीब गरीब। सबा मसाजिद, सात मस्जिदों का नाम बड़े, मतलब बड़े चर्चे हैं सात मस्जिदों के, मस्जिद अली है, मस्जिद फातिमा है, मस्जिद फतेह है, मस्जिद, ऐसे सात मस्जिदों का नाम, मस्जिद क़िबलतैन है। इन मस्जिदों में बड़ी भीड़ रहती है और हाजी जाता है वहाँ, हजरे जाती हैं, दो रकात वहाँ, दो रकात वहाँ, दो रकात वहाँ, दो रकात वहाँ, दो रकात वहाँ। उनका ये अकीदा होता है कि अब मदीना आए हैं तो ये सब फजीलत वाली मस्जिदें हैं, दो दो रकात पढ़ करके सवाब हासिल करो। सवाब तो नहीं मिलेगा, गुनाह जरूर मिलेगा। क्यों? इसलिए कि बिदअत है, इबादत का काम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। तो बहरहाल अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको हज के इस सफर में, हमें अल्लाह ताला ये मौका दे रहा है कि हम हरमैन शरीफ़ पहुंच रहे हैं, अल्लाह की इस नेमत का शुक्रिया अदा करें, और जब मदीना पहुंच रहे हैं तो वहां पहुंच करके अल्लाह के नबी की मस्जिद की ज़ियारत करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की, साहिबे की कब्र की ज़ियारत करें, कुबा की ज़ियारत करें। ऐसे ही मेरे भाइयों हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करें कि हमारा ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मस्जिद नबवी में गुजरे। पंज वक्ता फ़र्ज नमाज बिल्कुल छूटने ना पाए और मस्जिद नबवी में पढ़े, वहां पर सुस्ती का मामला ना करें। और एक बात और याद रखें, मस्जिद नबवी में रोजे की फजीलत तो जरूर है, वो जन्नत की क्यारियों में से क्यारी, जन्नत के बागों में से एक बाग है, लेकिन ये नवाफिल और सुन्नतों के लिए उसका इहतमाम आप कर सके तो करें, लेकिन फर्ज नमाज के लिए आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि पहली सप में कैसे पहुंचे, पहली सप में ही पहुंचने की कोशिश करना। वहां रोजे की फजीलत नहीं है कि पहली सप को छोड़ करके रोजे में कोई पढ़ ले तो उसका दर्जा ज्यादा हो जाएगा, नहीं, बल्कि वो फजीलत से महरूम हो जाएगा पहली सप की। ये मुनासिब नहीं है। ये आमतौर पर देखा जाता है कि सब आगे खाली होती है और रोजे में बड़ी भीड़ रहती है, दो दो फुट के तो फासले पर लोग खड़े रहते हैं, सजदा नहीं कर सकते, रुकू नहीं कर सकते, लेकिन उनके जहन में यह है कि यहाँ पर नमाज पढ़ने की फजीलत ज्यादा है। मेरे भाई ज्यादा से ज्यादा वक्त वहां गुजारे। और जो बातें मशहूर हैं बात ज़ईफ़ रिवायतों की बुनियाद पर के जो शख्स मदीने के अंदर मेरी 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 मस्जिद के अंदर 40 नमाजें पढ़ेगा, ये हाजियों के बीच में बहुत ज्यादा मशहूर है मेरे भाइयों, कि मन सल्ला लिल्लाहि 40 रकअ फी मस्जिदी हाज़ा कुतिबत लहू बराअतान, जो
मेरी मस्जिद में 40 नमाजें पढ़ेगा उसको 2 बराअतें लिखी जाएंगी, निफाक से बराअत और जहन्नम से बराअत। ये बहुत मशहूर है, इसलिए हाजी साहब और हुज्जाज हमारे हमारे भाई हमारी बहनें बहुत कोशिश करती हैं, टूर वालों से और हज कमेटी वालों से झगड़े करते हैं, अगर मुकम्मल 8 दिन नहीं मिलते कि 8×40 नमाजें उनकी पूरी हो जाए तो झगड़ा करते हैं बाकायदा, कहते ऐसे कैसे लेट कर दिया, कल नहीं आज नहीं जाएंगे हम, कल जाएंगे, 2 दिन रुक करके जाएंगे, हमारी 40 नमाज पूरी नहीं हुई। मेरे भाई सबसे पहली बात यह है कि ये रिवायत सही नहीं है, ये रिवायत ज़ईफ़ है, 40 नमाजों वाली रिवायत ज़ईफ़ है, ना काबिल एतबार। मस्जिद नबवी के साथ 40 नमाज की जो बात है ना वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं, ज़ईफ़ है, ना काबिल एतबार। जो रिवायत सही है वो क्या है, वो ये कि जो शख्स 40 दिन किसी मस्जिद में भी अल्लाह की रिजा के लिए तकबीर उला के साथ युद्रिकु तकबीरतल उला, पहली तकबीर तकबीर उला के साथ पढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको निफाक से बरी कर देगा, उसको शिर्क से बरी कर देगा और उसको जहन्नम से बरी कर देगा। ये अल्लाह के नबी की सही रिवायत है, 40 दिन और किसी भी मस्जिद में तकबीर उला के साथ, उसके लिए फजीलत है। 40 नमाजों वाली रिवायत जिसका ताल्लुक मस्जिद नबवी से जोड़ा जाता है, ये रिवायत नाकाबिले एतबार है, इसलिए 40 होने से गिनती छोड़ दें। जितना मैसर आए ज्यादा से ज्यादा आप वक्त वहां गुजारें, नफिल पढ़ें, कुरान की तिलावत करें, यहां वहां मार्केट वर्केट में शॉपिंग वॉपिंग करने में कम से कम वक्त लगाएं। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे हज को कबूल फरमाए। जो जाजे किराम आदमी ने हज इस साल हज के लिए जा रहे हैं, हज चले जा रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हज मबरूर के साथ वापस लौटने की तौफीक अता फरमाए, गुनाहों से ऐसे पाक होने हो करके वापस लौटने की तौफीक अता फरमाए जैसे माँ के पेट से अभी बच्चा पैदा हुआ हो गुनाहों से पाक। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अल्लाह की बंदगी खालिस करने की तौफीक अता फरमाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।